चांपा जिले के साथ साथ पूरे प्रदेश में इन दिनों धान खरीदी का दौर चल रहा है। इस दौरान किसान व खरीदी केंद्र प्रभारी भारी परेशान नजर आ रहे हैं। दरअसल किसान टोकन सिस्टम से परेशान है, तो वहीं धान खरीदी केंद्र प्रभारी धान का उठाव नहीं होने की वजह से परेशान है, क्योंकि मौसम भी इस वक्त कहर बरपा रहा है। छत्तीसगढ़ में पिछले 2 दिनों से मौसम के बदलते मिजाज ने किसान और धान खरीदी केंद्र प्रभारियों की समस्या को बढ़ा दी है। एक और जहां किसान धान खरीदी में टोकन सिस्टम की वजह से परेशान है, तो वहीं धान खरीदी केंद्र प्रभारी धान के न उठाव होने की वजह से धान खरीदी केंद्र में लिमिट से अधिक धान होने से परेशान है। धान के न उठाव होने के कारण एक और उन्हें धान खरीदी में जहां परेशानी हो रही है, तो दूसरी ओर मौसम के बदलते मिजाज के कारण धान के रख रखाव में उन्हें परेशानी हो रही है। वहीं बारिश उनकी समस्या को और बढ़ा दे रही है। समय रहते अगर समस्याओं का समाधान न हुआ तो बारिश में भीगे हुए धान खराब होने की संभावना बढ़ जा रही है। कई धान खरीदी केंद्र प्रभारियों का कहना है कि सही समय पर उठाव न होने की वजह से समस्या बनी हुई है। अगर समस्या रहते जिला प्रशासन व शासन समस्या का समाधान न करे तो भविष्य में किसान एवं धान खरीदी केंद्र प्रभारियों की मुश्किलें और भी बढ़ जाएंगी। जांजगीर चांपा जिले के साथ साथ पूरे प्रदेश में इन दिनों जो धान की खरीदी हो रही है और धान की खरीदी में किसान और धान खरीदी केंद्र प्रभारियों के ऊपर मौसम के बदलते मिजाज उनकी समस्या और बढ़ा दे रहा है। पहले एक तरफ तो जो टोकन सिस्टम उससे किसान परेशान थे, धान खरीदी केंद्र प्रभारी परेशान थे, लेकिन अचानक से मौसम का बदल जाना। हमारे पीछे देख सकते हैं कि वर्तमान में बारिश हो रही है और हम जांजगीर चांपा जिले के कैथा के जो धान खरीदी केंद्र है वहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ के जो धान खरीदी केंद्र के जो प्रभारी हैं और यहाँ के जो कर्मचारी हैं वो धान को बचाने के लिए पूरी तरीके से यहाँ पर वो जुट चुके हैं और यहाँ पर वो धान जो है उसको बचाने के लिए पूरी तरीके से यहाँ पर त्रिपाल से वो ढक रहे हैं, बरसात से बचाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इन समस्या क्यों बढ़ रही है, सब समस्या क्यों बढ़ रही है, क्या वजह है कि किसान परेशान है, धान खरीदी केंद्र प्रभारी परेशान, उनसे हम बात करते हैं, उनसे जानते हैं। हमारे साथ मौजूद है धान खरीदी केंद्र प्रभारी जी। आप अपना नाम बताएंगे? बुधराम यादव। यादव जी, समस्या है यहाँ पर, अब यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि जो बारिश हो रही है आप लोग धान को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों ऐसी समस्या बन रही है? धान का उठाव नहीं हुआ सर, लिमिट से अधिक है बफर स्टॉक से। अच्छा, आपके यहाँ एक चीज़ समस्या, सबसे बड़ी समस्या ये देखने को मिल रही है कि जो स्टॉक है धान के स्टॉक, उससे आप लोग अधिक यहाँ पर धान रख रहे हैं, ऐसी क्यों वजह बन पड़ रही है? धान उठाव ही नहीं हुआ ना। अच्छा, बफर लिमिट से भी डबल हो गया। अच्छा, आपके यहाँ का लिमिट कितना है? 9100। अच्छा, 9100 आपके यहाँ का है। तो अभी वर्तमान में आपके धान खरीदी केंद्र में कितना धान है? 18,370 बचा है शेष। अच्छा, तो सबसे बड़ी वजह है कि यहाँ पर जो धान का उठाव का ना होना, धान उठाव ना होने की वजह से जो है यहाँ पर जो अधिक मात्रा में धान है, इसीलिए यहाँ की जो सुरक्षा है, अगर इसको पानी से बचाना है तो वो सबको बचाने के लिए जो अधिक धान की संख्या होने की वजह से जो यहाँ के केंद्र प्रभारी हैं उनको समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। किसान भी परेशान है, अगर सही समय पे उनका धान का यहाँ पर खरीदारी नहीं हो रहा है तो किसान भी परेशान है। अब आगे देखना होगा कि जिला प्रशासन और छत्तीसगढ़ सरकार धान खरीदी को लेकर क्या पहल करती है। क्या फिर से किसान और जो धान खरीदी केंद्र प्रभारी हैं, जो टोकन सिस्टम है, बफर लिमिट है और जो यहाँ पर जो धान उठाव की जो समस्या है उससे ग्रसित रहेंगे या फिर उनका समस्याओं का समाधान होगा? उमेश जायसवाल, ACN 24, जांजगीर। ब्यूरो रिपोर्ट।